मम्मा मम्मा आप क्या कर रही हो? अनाया, मैं पक्षियों के लिए पानी रख रही हूँ। क्यों मम्मा? बहुत ज्यादा गर्मी हो गई है ना, उनको भी प्यास लगती है बेटा। आ जाओ, रखते हैं। ओके मम्मा। मम्मा वो देखो एक कबूतर तो आ भी गया पानी पीने। देखो कैसे पानी पी रहा है छोटी सी चोंच से। मैं भी पानी रखूंगी इनके लिए। अभी कटोरी लेके आती हूँ। अरे अब ऊपर कैसे रखूं? पापा हाँ नाया, क्या हुआ? पापा मेरी हेल्प कर दो, यहाँ ऊपर पानी रखना है। अभी रखवाता हूँ बेटा, ये लो। ये